यह है बिग वॉशिंग मशीन अपने पास, और इसमें प्रॉब्लम ये आ रही है, इसका जो मैकेनिज्म था वो पूरी तरह से ख़राब हो गया था और उसके जो बैरिंग वगैरह थे वो भी टूट गए थे। बैरिंग टूटने के बाद इसका टप जो था वो नीचे बॉडी में टकराने लगा, और टकरा के जो इसका टप होता है ये आवाज़ करने लगा, और कस्टमर से ये आवाज़ करने लगा। और इसमें प्रॉब्लम आने के बाद कस्टमर ने जैसे हमें बुलाया तो हमने इसको खोल के चेक किया, और खोलने के बाद इसका जो मैकेनिज्म हमने देखा वो पूरी तरह से क्रैक हो गया था। और ये आप देख सकते हो कार्बन वगैरह भी पूरी तरह से आ रखा है इसके अंदर। ये कार्बन भी पूरी तरह से आ गया, और आप देख सकते हो इसकी जो पीछे वाली जो पुली है वो अनबैलेंस होने के कारण बॉडी को भी काटती है। ठीक है, अभी ये चल जाएगा तो पानी इतने ऊपर तक नहीं जाता, इसलिए चल जाएगा। अगर नीचे से कटनी होती तो फिर ये नहीं चलने वाला था। तो अभी इसका ये टब भी कट चुका है, ये टब भी कट चुका है इसका। तो अब ये चल जाएगी वॉशिंग मशीन। ऐसा नहीं है पानी लीकेज होगा, क्योंकि फ्रंट लोड पानी इससे नीचे नीचे ही लेती, इससे ऊपर नहीं लेती है। तो अभी हम ये मैकेनिज्म ये बैरिंग वगैरह और सील वगैरह लेके आए हैं। ये ओरिजिनल है सारा सामान इसमें, और ये बैरिंग लगाएंगे और ये सील लगाएंगे और इसको दोबारा से फिट करेंगे। और ये फिट करने के बाद और ये बैरिंग वगैरह लगा के इसको चालू करेंगे, और वॉशिंग मशीन में दोबारा से बैरिंग लगाएंगे और वॉशिंग मशीन को दोबारा से चालू करेंगे। इसका जो मैकेनिज्म था उसको प्रॉपर लगाएंगे, और प्रॉपर लगाने के बाद इसको फिर दोबारा चालू करेंगे। और बने रहिए वीडियो में लास्ट तक। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये वाला बैरिंग लगाएंगे। सबसे पहले हम ये बैरिंग लगाएंगे इसमें। सबसे पहले हम ये बैरिंग लगाएंगे, और यहाँ पे बैरिंग लगाने से पहले थोड़ा ग्रीसिंग कर लेते हैं इसको, ताकि बैरिंग प्रॉपर बैठ जाए इसके अंदर। और ये वाला बैरिंग है, बैरिंग नंबर है 62, बैरिंग नंबर 6206, 7 kg है लाइट का ही। तो अब इसको फिट कर देते हैं। बैरिंग हमारा लग चुका है, और जो हमने ग्रीसिंग किया था अभी कपड़े की मदद से ग्रीसिंग को साफ करेंगे। जो हमने इसके अंदर ग्रीसिंग किया था अभी उसको थोड़ा साफ कर लेंगे, ताकि सील प्रॉपर बैठ जाए। जो इसका ग्रीसिंग था उसको प्रॉपर साफ कर लेंगे। ग्रीसिंग साफ हो चुका है हमारा। और अभी ये वाले सील लगाएंगे इसमें। ये ओरिजिनल सील है, और इसका नंबर है 356210, 356210। जे के ओनर की सील है, ओरिजिनल है ये सील, और अच्छी है। और आप इसका नंबर देख सकते हो, 356210 नंबर है जो इसमें लगेगी अभी। और यह ऐसे आराम से लगा के इसको ठोक देंगे। पहले इसको ना बाहर निकाल लेंगे, वापस से 5 बूंद लगाएंगे इसके अंदर। बॉन्ड हमने अच्छे से लगा दिए इसके अंदर, और अभी हम इसे सील लगाएंगे। और सील लगाने के बाद इसको हैमर की मदद से थोड़ा फिट कर देंगे। और हमारी सील बैठ चुकी है प्रॉपर। इसमें यहाँ पे भी 5 बूंद लगा देंगे थोड़ा। सील प्रॉपर बैठ चुकी है, और सील को फ्रंट वाला काम हमारा कंप्लीट हो चुके हैं। अभी हम जाएंगे बैक साइड, और बैक साइड में बैरिंग लगाएंगे 6205। तो हम चलते हैं बैक साइड इसके, और आप बैक साइड की कंडीशन देख सकते हो। बैरिंग इतने ज़्यादा ख़राब हो चुके थे कि कार्बन बहुत ज़्यादा आ गया इसको, और इसको भी साफ़ करके यहाँ पे नए बैरिंग फिक्स करेंगे 6205। तो आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा कंडीशन ख़राब हुई होगी इसकी। तो इसको कर लेते हैं अभी क्लीन।
और ये हमारा साफ हो चुका। और अभी ग्रीस लगा के इस बैरिंग को फिक्स कर देंगे यहाँ पे। और ग्रीसिंग लग चुका है हमारा, और इसको बैरिंग को फिट करते हैं। और हमारा छोटा वाला बैरिंग भी फिक्स हो चुका है प्रॉपर 6205 नंबर, और अच्छा बैठ चुका है, पूरा प्रॉपर फिक्स हो चुका है। बैरिंग का और सील का काम कंप्लीट होने के बाद ड्रम को फिक्स करेंगे, और उन ड्रम के अंदर से ये स्क्रू निकाल लेते सभी। बैरिंग इस तरह से टूटा इसका कि गोलियां भी बाहर आ गई इसकी, जो बैरिंग की गोली होती है वो टूट टूट के ड्रम के अंदर आ गई। और अभी बैरिंग का और बुश का और सील का काम कंप्लीट हो गया, और अभी ड्रम इसके अंदर फिक्स करेंगे। और इसको पीछे देखते हैं, और हमारा ड्रम प्रॉपर फिट हो चुका है। और अभी इसकी पुली लगाएंगे, और ये पुली भी लगा लेते हैं। इसकी पुली भी हमारी कंप्लीट लग चुकी है, प्रॉपर फिक्स लग चुकी है, और स्क्रू भी हमने लगा लिया, जो इसका नट होता है वो भी लगा लिया इसका, और ये प्रॉपर काम कर रही है अभी। और पुली का जो पुली का नट है उसको 14 नंबर की गोटी से टाइट कर देंगे इसको पूरी प्रॉपर। और हमारी पुली प्रॉपर फिक्स हो चुकी है, और अभी चलते फ्रंट पे। और अभी इसका फ्रंट कवर लगाएंगे ये वाला, और इसमें लगाएंगे यहाँ पे। ये लग चुका है, तो अभी इसके जो स्क्रू है, ये स्क्रू होते हैं इसके, ये लगाएंगे इसमें। ये वाले स्क्रू सभी लगा देंगे इसमें, तो मैं स्क्रू लगा देता हूँ। और हमने सभी स्क्रू लगा लिए। आउटर बॉडी के सभी स्क्रू लगाने के बाद और सभी टाइट करने के बाद प्रॉपर फिक्स हो गया। प्रॉपर लग चुके हैं। और अभी ये पत्थर लगाएंगे बैलेंस के लिए, जो इसका आउट ऑफ जिसको कंट्रोल करता है, इसको बैलेंस में रखता है। ये पत्थर लगता है इसके ऊपर। ये पत्थर भी लगा लिया इसमें, और इसके सारे स्क्रू भी टाइट कर रहे हैं। और ये भी लग चुका है प्रॉपर। अभी लगाएंगे, ये पाइप लगाएंगे इसमें, ये पाइप लगाएंगे और ये वाला लगाएंगे। और ये वाला ड्रेनेज जो पानी वाला पाइप होता है, जो लेट होता है, वो हमारा ये होता है। और ये हमारा पाइप होता है जिससे पानी का प्रेशर फुहारा लगता है कपड़ों के ऊपर। और ये होता है हमारा ओवरफ्लो पानी के लिए, जिससे ओवरफ्लो जो मतलब साइडों से जाता है और कपड़ों के ऊपर डायरेक्ट पानी गिरता है, उसके लिए होता है ये वाला कपड़ों के ऊपर जो डायरेक्ट पानी गिरता है, उसके लिए ये होता है। तो अब इसको मैं फिट कर लेता हूँ और फाइनली आपको दिखा देता हूँ। अभी फाइनली हमने ये फिट कर दिया तीनों पाइप। और अभी हम लगाएंगे फ्रंट कवर इसको फिट करते हैं। इसको ऐसे लगाएंगे यहाँ पे,
तो अभी मैं इसको फिट कर लेता हूँ और दिखा देता हूँ अभी आपको। जो इसके वाले लॉक है ये इस वाले में फंसेंगे और ये आराम से लग जाएगा। ये हमने लगा दिया और जो इसके डोर लॉक है इसको लगाएंगे अभी। डोर लॉक आराम से जो ये होता है, ये लॉक होता है, इसमें फंसाएंगे भी, ऐसे फंस जाएगा और ये हमारा लग चुका है। अब इसके स्क्रू लगा देते हैं। डोर लॉक भी हमने लगाते हैं और अभी लगाएंगे गैसकेट को सेट कर लेते हैं। गैसकेट हमारी प्रॉपर फिक्स हो चुकी है और अभी लगाएंगे इसकी जो रिंग होती है, ये रिंग फिक्स कर लेते हैं इसमें, आराम से लग जाएगी। और ये रिंग भी हमारी लग चुकी है प्रॉपर। और अब इसके ऊपर की पैनल लगाएंगे और स्क्रू लगाएंगे इसके। हमने सब कुछ लगा दिया इसके अंदर, वॉशिंग मशीन के अंदर फिट कर दिया। अभी हमारा फाइनल बचता है मदरबोर्ड, पैनल, पीसीबी। और ये पीसीबी इसको भी लगा लेते हैं और फिर मैं आपको कनेक्शन भी बता देता हूँ कौन कौन से। पीसीबी हमने फिट कर दिया और अभी इसका कनेक्शन बता देता हूँ मैं आपको। जो ये जैक है इसमें जाएगा रेगुलेटर में। और जो ये 3 जैक है, ये 3 जैक आपस में और जो 3 जैक है ये आपस में लग जाएंगे, तीनों जैक। तो मैं जैक को लगा लेता हूँ। सब कुछ कंप्लीट हो गया और अभी इसको फिट करते हैं प्रॉपर और जल्दी इसको। अब इसको ऊपर का टॉप कवर लगाएंगे और पीछे की बेल्ट लगाएंगे इसमें। ये बेल्ट है और इसको मोटर पे लगा के तब बेल्ट पे लगा देंगे इसको। मोटर पे लगाती है, अभी पुली पे लगाएंगे इसको। और ये लग चुकी है और अभी पीछे का कवर। और अभी पीछे का कवर भी लगा लेते हैं। बैक कवर लग गया और अभी हम फ्रंट कवर लगाएंगे, टॉप कवर लगाएंगे। टॉप कवर भी हमारा लग चुका है और इसको फाइनली सेट करके और इसका इनलेट वॉल भी लगा लेते हैं, इनलेट पाइप भी लगा लेते हैं। फाइनली हमारी मशीन हो चुकी है कंप्लीट और अभी इसमें लाइन देंगे और लाइन देके इसको चला के देखेंगे। और हमारी मशीन कंप्लीट फिट हो चुकी है और फाइनली इसमें लाइन देते हैं, पानी को ओपन करते हैं। मशीन के अंदर लाइन दे दी है और अभी इसको ऑन करते हैं। और वॉशिंग मशीन भी ऑन हो गई हमारी, तो उसको एक बार ड्राई पे चलाते हैं पहले स्पिन पे। स्पिन पे सेलेक्ट करने के बाद इसको स्टार्ट करते हैं और अभी हमारी वॉशिंग मशीन चल जाएगी। और वॉशिंग मशीन हमारी चालू हो चुकी है। हमारा काम कंप्लीट हो चुका और हमारी वॉशिंग मशीन ओके हो चुकी है। अगर